जैसे ही मौसम ठंडा होने लगता है, इम्यूनिटी लो होने लगती है, डाइजेशन वीक हो जाता है और जुकाम और खांसी तो लगता है पीछा ही नहीं छोड़ रही है। ऐसे में ये होममेड काढ़ा की रेसिपी आपकी काफी हेल्प करेगी। पैन में पानी को बॉईल करने रखेंगे और उसमें ऐड कर देंगे दालचीनी, लौंग, काली मिर्च, अजवाइन, सौंफ, ग्रेटेड अदरक, थोड़ा सा गुड़। मैंने यहाँ पे आधी चम्मच चाय पत्ती भी डाली है, पर ये टोटली ऑप्शनल है।